पटना ग्लोबल एडवर्टाइजिंग एजेंसी एंड एग्रो इंडस्ट्रियल गोडाउन से 16 फरवरी 2026 को सीएनसी राउटर मशीन, बैंडसो मशीन और स्प्रे पेंट कंप्रेसर ये सर को जा रही है, जय सर को अरवल के। सर कैसा लगा सर्विस है सब अपने कंपनी का? बहुत अच्छा लगा। और लोग को रेफर करेंगे मशीन लेने के लिए? बिल्कुल सर, बिल्कुल। मशीन का क्वालिटी ये सब बहुत बेस्ट है सर। बाकी ये हमारा गोडाउन है, जिन्हें भी किसी भी तरह का कोई भी इंडस्ट्रियल मशीन लेना हो वो सारा अपने पास रेडी स्टॉक मिलेगा। काटी, प्लास्टिक मोल्डिंग, नोटबुक, पेपर प्लेट और फिर अपना रौंदा मशीन, सभी मशीन है। ऑयल एक्सपेलर, आटा, तेल, दाल, मसाला, जो भी मशीन चाहिए हो सभी मशीन अपने पास रेडी स्टॉक मिलेगा। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग आए, सर्विस बढ़िया मिलेगा, मशीन का क्वालिटी ये सब चीज़ बढ़िया मिलेगा आपको।